क्या एलविश यादव ने 3 करोड़ की मर्सिडीज जी वैगन खरीद ली? तो अगर आप लोग एलविश यादव की व्लॉग्स डेली देखते हो तो आप लोगों ने देखा होगा कि 1-2 दिन से एलविश यादव अपने व्लॉग में जी वैगन को दिखा रहे हैं एंड उसमें घूम भी रहे हैं। एंड उसके बाद सडनली इंटरनेट पर एक न्यूज फैलने लगी कि एलविश यादव ने 3 करोड़ की जी वैगन खरीद ली। तो इसी फेक न्यूज को एड्रेस करते हुए एलविश यादव ने अपने लेटेस्ट व्लॉग में क्या बोला, आप खुद उन्हीं से सुन लो। भाई साहब, मैंने गाड़ी इसमें ढूंढ रहा हूँ, न्यूज फैल गया एलविश यादव ने गाड़ी ले ली, नहीं और कह रहे 3 करोड़ रुपए के लिए। इतनी की तो है भी नहीं जितने की बता रहे हो तुम, और मैंने ली भी ना। भाई फ्यूजन कार्स वाले भैया ने मेरे को भेजी है चलाने के लिए, देखने के लिए कि कैसी है गाड़ी भैया, चला रख सकते हो इसको, खरीद सकते हो, इसलिए उन्होंने भेजा है। वैसे नहीं मैंने खरीदी नहीं है भैया, इस न्यूज़ को मत चलाओ यार गाइस प्लीज यार।